अस्सलाम वालेकुम ऑल डियर कस्टमर। अच्छा, टुडे मैं आज एक चेक कर रहा हूँ वाल्वो एक्सीवेटर। ओके, इसमें प्रॉब्लम ये है, स्टार्टिंग प्रॉब्लम है, एक्सीवेटर स्टार्ट नहीं हो रही। जाल टेस्ट इसको मैंने लगाए हुए। हम रीड फॉल कोड करते हैं। काफ़ी सारे कोड आ रहे हैं मशीन के अंदर। कोड हम करेंगे क्लियर। कोड हमारे हो गए सब क्लियर। हम जाते हैं मेजरमेंट में। माशाल्लाह जी, किसी भी भाई के मशीन में प्रॉब्लम हो, पाकिस्तान एंड ओमान में, आप हमसे रब्ता करें। वाल्वो, कैटरपिलर, डोसान, हाल मशीनरी के डायग्नोस्टिक टूल हमारे पास अवेलेबल हैं। और किसी भी भाई को कोई भी डायग्नोस्टिक चाहिए तो हमसे रब्ता करें। वाल्वो एक्सीवेटर है, मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम है। इस साइड में इसका फ्यूल पंप लगा हुआ है, कॉमन रेल इंजन है। ओके, अच्छा, डायग्नोस्टिक टूल इसको मैंने जाल टेस्ट लगाया हुआ है। ओके, V9 और DPI 5 अडेप्टर भी है। ओके, किसी भी भाई को ये कंप्यूटर चाहिए तो मिल जाएगा। वाल्वो एक्सीवेटर है जी जी, ये वाला कंट्रोल यूनिट है इसमें। ओके, वाल्वो का इंजन कंट्रोल यूनिट। इसमें प्रॉब्लम ये है कि ये आगे करंट नहीं निकाल रहा, ये है EC 240। ओके, किसी भी ट्रक मशीन में प्रॉब्लम हो आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। जो लोग ट्रेनिंग का सवाल करते हैं स्पेशली मुझसे, ट्रेनिंग का ये है कि जब ऐसे आप मशीन पे काम कर रहे होंगे तो मैं आपका डायग्नोस्टिक टूल को कंट्रोल करूँगा। ओके, वाया रिमोटली एनी डिस्क के ज़रिए। ओके, ये कैट की एक्सीवेटर है, ये इसका पंप है जी। ये फ्यूल फिल्टर इसका इधर लगा होता है। अच्छा जी, इसमें जो ग्रिप था वो इसमें था ये राउंड वाला। ओके, इसमें 8 पिन वाला ग्रिप नहीं था। ओके, इसमें ये भी आप देख सकते हैं, किसी भी भाई को ऐसे पिन यूज़ करनी हो तो आप ये यूज़ कर सकते हैं। ओके, इस साइड से, इसका इस साइड में। ओके, राइट साइड में कैन हाई है, दूसरी तरफ कैन लो है। और ये इसका मशीन कंप्यूटर है। ओके, मशीन वाला जो हाइड्रोलिक सिस्टम को कंट्रोल करता है। ओके, ये काम करने के लिए सबसे पहले आपके पास ऐसा मीटर होना चाहिए। ये मीटर का नंबर भी देख लें, बहुत सारे दोस्त पूछते हैं क्या मीटर का नंबर है। ओके, अच्छा जी, अभी जाते हैं थोड़ा मशीन की लाइव डेटे में, देखते हैं ज़रा, आप लोगों को कुछ और चीज़ें दिखाता हूँ मैं। अच्छा जी, ये है अभी माशाल्लाह वीडियो अच्छी बनेगी। जिन जिन भाइयों को डायग्नोस्टिक टूल चाहिए वाल्वो के, कैट के, कुमेंस के, सब को मुझसे मिलेंगे। देखें, अभी कोई कोड नहीं है मशीन में। मारते हैं जी सलफ। ओके जी, अभी हम देखेंगे हमारे पास क्या कोड आते हैं। किसी भी भाई को किसी भी मशीन, ट्रक
बसेस की डायग्नोस्टिक सिस्टम की ट्रेनिंग चाहिए, मैं दूंगा इंशाल्लाह। आप मुझसे रब्ता करें, ट्रेनिंग ऑनलाइन भी है और फेस टू फेस भी है। ओके, किसी भी भाई को पाकिस्तान में ट्रेनिंग चाहिए मिल जाएगी, और किसी भी भाई को सऊदीया के अंदर या और कंट्री के अंदर जॉब चाहिए, मैकेनिक, इलेक्ट्रीशियन एंड ड्राइवर्स की, वो मुझसे रब्ता कर सकते हैं। रिकनेक्ट हम कर रहे हैं जी जाल टेस्ट को। अच्छा, ओके जी, अभी देख रहे हैं, अभी हमारे पास कोई कोड जनरेट नहीं हो रहा है। ओके, मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम है, मशीन का फ्यूल वगैरह ओके। ओके, हमारा कंप्यूटर भी स्कैन हो रहा है। मशीन का जो ECM है इसके अंदर फॉल्ट है। अगेन हम सलाह मारेंगे मशीन को, बैटरी मशीन की लो है जी। ठीक है फ्रेंड्स, अल्लाह हाफिज़। ये देखें कोड हमारे पास दोबारा जनरेट हो गए हैं। ये भी कह रहे करंट ब्लो नॉर्मल और ओपन सर्किट। ओके, ये जब हमारे पास आता है मतलब 6 इंजेक्टर का आ रहा है। ओके, अच्छा 5, अभी 5 है, दूसरे को भी आ जाएगा। तो इनका ये मसला है। ओके, करंट ब्रो नॉर्मल है, वायरिंग जो हमारी सही है। ओके, अभी हमारे ECM के अंदर फॉल्ट है। ओके, अगेन हम इसको सेल्फ लगाते हैं। ये इसके इंटरनल प्रॉब्लम है ECM के। किसी भी भाई को कोई भी डायग्नोस्टिक टूल चाहिए, किसी भी कंट्री में अवेलेबल है, स्पेशली कैटरपिलर, कोमेंस, ये देखें भी सबका आगे से ये। ओके, ठीक है फ्रेंड्स, अल्लाह हाफिज़। मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें। ओके, किसी भी भाई को मुझसे कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए, मेरा व्हाट्सअप नंबर मौजूद होता है मेरे इसके डिस्क्रिप्शन के अंदर। मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें, और किसी भी जो मैकेनिक, इलेक्ट्रीशियन भाई हैं, स्पेशली बड़ी गाड़ियों के, मैंने एक ग्रुप बनाया हुआ है। ओके, तो उस ग्रुप में ऐड होने के लिए आप मुझसे रब्ता करें। छोटी गाड़ियों के लिए अलग से बनाया हुआ है। ओके जी, माशाल्लाह। ये देखें जी, हमारे RPM काम कर रहे हैं। ओके जी, ठीक है फ्रेंड्स जी, अल्लाह हाफिज़। दुआओं में याद रखिए, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करिए ताकि लोगों के इल्म में इजाफा हो। अल्लाह हाफिज़।